Ew. I'm just going to cut everything you just said. Great. Because it was gross. You're hey, gross. Welcome back to our stupid ass of course. I'm gross. And you can follow us on Instagram, Twitter for more juicy content. Thank you for your Patreon. Juiciness. Dripping on my butt. Dripping on my butt. Mom, my butt hurts. Turn your volume down. Welcome back. You never know what you're going to get with us. Welcome back. Today we're doing another watch along. And today we got a Hindi watch along of a film I've wanted to watch since it came out. And we Oh, yeah? And it's the Hindi film from 2020, Loot Case. Loot Case? You remember that one? Yes, I actually do. I just don't remember who's in it. It's a crime comedy. Yeah, kind of a black comedy kind of thing. Yeah. Directed by Rajesh A. Krishnan. Written by Kapil Schwant. Rajesh Krishnan is also contributing to the story and the whole nine yards. It looks like he writes everything except some of the dialogue was written by Kapil. It's starring Kunal Kemu, who is the director of Mulholland Express. Oh. Okay. He's an actor. Got it. He wrote and directed, and he was in it, I guess, for a supporting scene. Rasika Derga. Oh, wonderful. And Vijay Ross. I'm very happy. And also Ranveer Shorty as well. But it's been a minute. Well, we have Rasika's a dost, so we got a dosty in here. Vijay Ross? When was our last Vijay Ross film? Was it Alias? That's a crime. That's sick, if that's true. That'd be a crime. I feel like we saw him in something since then. No. What we saw him in was, like, we've seen him in a trailer, but we have not seen him in anything where he's actually... That's a crime. Wow. So it's been well over a year. He is the one actor in the Hindi film industry that I feel like should have been our dost a long time ago. And he's the only one on our sidewalls. Yeah. We got two buttons of them over there, and we got a button of them over there. We love some Vijay Ross. So if anybody has any contacts, I don't, unfortunately. Send them our way, because I've wanted him to be our dose for a long time. Long time. I've heard great things about this movie. Heard it was like a lot of fun, black comedy kind of style movie. It's a black comedy. Yeah, before the Express movie came out, this was like the best kind of black dark comedy to come out of India since before that. Groovy. Anyways, so if you're seeing this on YouTube, you can see a very cut version because Guy Barrett reads the vague sequel and coverage of this and other things. You go to Patreon or channel memberships. I'll put a link in the description up and come so you go check that out. And let's get into this, huh? Yeah, Raja. I like it already. What would you do in that situation? I wouldn't have ever opened it. आप ही जमील भाई हैं ना? हाँ क्यों? देखा? मैंने बोला था यही जमील भाई हैं. आप ही हो? ये तो मेरा 10 साल पुराना फोटो है. तेरे पास कैसे? Oh! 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 ना जमील. That was great. I did not see that coming. कहानी घटती. Is this Vijay? Yes, it is. लेकिन जमील भाई का सुपारी उमर के लोगों ने दिया था. भाई आप बोलो तो उमर को घर में घुस के मारते तेरे को क्रोकोडाइलस नॉक्टिलस बनना पड़ेगा जीवन मृत्यु के इस अनोखे चक्र से किरण भी नहीं बच पाता उमर भी ऐसे ही मरेगा वैसे भी ये नया गन किस दिन काम आएगा नेट जियो सब्सक्राइब किया नेट जियो ओह नो Can you not? This is your boss. How can you not have a Nat Geo subscription? Shame. Shame, shame, shame! It's a jungle out there. Aur jungle mein alert rehna padta. Please let that be improv. Umar bhai galti ho gaya. Umar aur Abdul ka len den ka rishta hai. Abdul hamesha galat decision leta hai. Aur Umar uski. Abdul saale tu mera saala nahi hota na. To thok deta saale tere ko. अबे पाटिल से आपको क्या जवाब देगा मैं इलेक्शन सर पे आ रहे हैं सर वन क्वेश्चन सर प्लीज सर लेकिन पाटिल साहब
हाउसिंग मिनिस्ट्री तो आप ही के अंडर में आती है। पाटिल जी हुकुम कीजिए सर। पाटिल जी वो हमने डिस्कस किया था ना कि अगले हफ्ते कुछ विधायक दोस्ती का हाथ बढ़ाने हमारे घर आ रहे थे, वो शगुन के 10 नारियल। हाँ वो पहुँचाएंगे सर, मुझे याद है। पापा 14 चीज़ा। नंदन कुमार को जनरली भी लाइफ में कोई आइडिया नहीं है। 42 और वो एक्स्ट्रा सिलेंडर भी लाना है। और नेक्स्ट सैटरडे वाटर पार्क भी जाना है। अरे जाएंगे ना मेरे बाप, होमवर्क तो कर। क्या झूठे वादे किए? तो गए आज तक शिमला? पिछले 10 साल से शिमला के नाम पे सिर्फ मिर्ची देखी है मैंने। कहाँ से? 6-7 महीने अपनी दीदी को पैसे नहीं देना तो वहाँ से आएंगे। ऐसे भी क्या है मेरी लाइफ में? एक तो ये हर बात पे भिनु दीदी क्यों जाती है? चाबी देना आया था। ओ चाबी। अच्छा रुकिए थोड़ा चाय पी के जाइए। चक्कर खत्म हो गया है। मैं जानता हूँ घर पे पैसों का प्रॉब्लम चल रहा है, लेकिन उसके लिए प्लीज मेरा वाटर पार्क कैंसिल मत करना। Everything of him is. तो लास्ट टाइम जेल कब गया था? क्या हुआ तुझे? क्या लगा मैं तुझे जेल भेजेगा? मैं तुझे जेल क्यों भेजूंगा? देख जमील वाले मैटर में मैं तेरी हेल्प करेगा तो तू भी मेरी हेल्प करेगा ही ना? मेरे को बोले पाटिल खुद लेके जाओ। अब तो हुआ था, मेरे को लेके जाना चाहिए। जाना चाहिए। परसों सुभाष तेरे को एक सूटकेस देगा, 10 खोखा रहेगा उसके अंदर, उसको जाके त्रिपाठी जी की तीर को देना है सेफली। देगा ना? देगा। 10 साल तुम्हारे भी किरोड़ी माल एम्प्लॉई ऑफ द ईयर मिलने के चांसेस लग रहे हो भैया। दिन रात मेहनत करते रहे ना। रात से याद है कल और परसों तुम्हें नाइट शिफ्ट करना है। नूडल्स, फ्राइड राइस और 2x3 मंचाओ सूप। So much food. कब है तुम्हारी नाइट ड्यूटी? नाइट ड्यूटी? क्या बोल रही हो लता? नाइट ड्यूटी होगी या फिर दीदी को पैसे दिए होंगे। वैसे कब से है नाइट ड्यूटी बोलो? पहले तो कल परसों से है, तुम बोलो तो आज रात को शुरू कर दो। I got some night duty for you, baby. I'll give you some pickle business. और क्या लगती? और मंचाओ सूप, वन बाय। Go call you Indrani all these days. Yeah, this is really weird, sexy talk. उमर पाटिल का 10 खोखा त्रिपाठी तक लेके जाने वाला, वो माल तू बीच में उड़ाएगा। Great lighting on VJ. अभी तलक नेट जियो सब। God damn it! Where are your priorities, bastards? अरे मुकेश भाई, मुकेश भाई पैसे का थोड़ा मारा मारी चल रहा है, मैं आपको अगले हफ्ते दूं तो चलेगा? चलेगा। थैंक यू मुकेश। पगार तो हो गया था ना तुम्हारा, तो मुकेश भाई को घर का भाड़ा क्यों नहीं दिया? वो मैं किधर गए पैसे? अच्छा दीदी को दिए। बेटा सीखेगा तुमसे झूठ बोलना भी। क्या बकवास किया जा रही हो? बकवास रहे हो, अपनी मर्जी चला रहे हो। असल बात तो यह है कि तुम्हारी बात के सामने मेरी बात का वजन ही क्या है। पाव किलो चना दाल। पगार के लिए साहब के पास पैसे नहीं है बालू, लेकिन इसके बदले में साहब तुमको चाइनीज जरूर खिलाएंगे। ओह पुअर गाय। अरे रामला जी आइए, और चाय नहीं चाहिए? वैसे भी कप फूट गए हैं। तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ कर लाऊंगा। इतने दिनों से एक एक्स्ट्रा सिलेंडर मांग रही हूँ, वो भी नहीं लाए तो। That's bad news, bro. शादी से पहले मुझे कहना चाहिए था जानू, एक दिन तुम्हारे कदमों में एक एक्स्ट्रा सिलेंडर ला के रख दूंगा। Oh, you're, that's not gonna win you any prizes either. You ever been riding a horse and have the horse fart while you're riding? Oh, no, he didn't take it. That would be my response, too. That is a world you do not want to go into. Last time, push wrong. Kiska bag, eh? Why was it left there? Up! Kita jodne ka hai. Namaste. Ne, tum jao. Ruko. Sab! बैग में लाश वाश तो नहीं है ना?
नहीं कैश वैश कुछ नहीं है चलो He didn't say money, he said body. Azad Nagar. Ke paas. Azad Nagar? Ke paas. Itna bada bag lage, padal chal ke jane wale the kya? Pranam bade bhaiya. Ji haan, hum Mumbai pahunch gaye. Hello? Stupid. Haan, hum bata do na. Hamari taxi kharab ho gayi thi. Sirf aaj raat. Bike ke kya chale jayenge? Kyunki hum to wahan rehte nahi hai na. Oh na. Cuz as you know, as you I don't live here. Man, this guy's about as stealthy as Inspector Clouseau. And let me guess, he's not gonna tell his wife. He's not a professional criminal, so he's just winging. No. आज मैंने घर में ही चाइनीज बनाया. Ooh, nice. Yes, Rasika. थोड़ा What the hell? He's nervous. Chinese. Oh, never catch me saying no, dude. Rasika. Your kid's away, and she's dressed like that and greets you at the door like that? No, he just stole millions of dollars. I don't care. Did he put it in his neighbor's house? I think so. The one that's away? Yeah, the one that's away. क्या कर रहे थे बाहर रोल प्ले गिव हर मनी वो बंचो कुछ भी यार और क्या लग रही है और मंगलवार नहीं है ना तो आज चिकन हाकन देयर यू गो बडी तू मुझे शुरू से बता एकदम शुरू से पाटिल साहब हम लोग प्लान के मुताबिक सूटकेस लेके निकले थे साइड से एक गाड़ी ने आके ठोक दिया और हमारा रास्ता ब्लॉक किया और ऐसा ब्लॉक किया कि ओमर को भागने का कोई चांस ही नहीं था फिर क्या हुआ सूटकेस निकालने के टाइम पे मैंने विग्नेश को इशारा किया फिर सेल्फ डिफेंस के लिए मैंने ओमर के सर पे एक रख के दे दिया एक तरफ पुलिस थी भाई और एक तरफ अपना काफला लुढ़क गया था तो गाड़ी के एक्सीडेंट में उसका मेरा अटक गया था गाड़ी आगे जा रही थी और हम लोग पीछे रह गए पीछे रह गए पुलिस हमें हथियार के साथ पकड़े इससे पहले हमें वहां से कटना पड़ा Okay. बैग अभी बैग छुपा दे और घंटे भर बाद आके बैग ले लेंगे वापस वहां पे गए थे लेकिन सूटकेस नहीं मिला बाकी का सूटकेस किधर है तू मेरे से सीधा जवाब मांग रहा है तेरे में और मेडागास्कर के कमेलियन कैलिप्टस में क्या फर्क अगर तेरा पैसा मेरे पास होता भी ना तो मैं वापस नहीं करता जा जो उखाड़ना है उखाड़ ले जमील की जान की कीमत 10 खोके से कहीं ज्यादा है अरे ऐसे पूछेगा तो कोई तुझे एड्रेस भी नहीं बताएगा गधे चल एक बात बोल आपने तो पार्सल बोला था अरे पार्सल में फाइल ही तो है अभी जल्दी निकल ओमर सुन ना मेरे एक काम करना ये पार्सल त्रिपाठी जी के पीए को देना ये पार्सल क्या डाल ना बैग में फाइल सूटकेस के साथ गए फाइल लाके दे मेरे को फाइल लाके दे लेके आ दो पहले क्या निकाल लेके आ दो निकाल त्रिपाठी जी के ट्रस्ट को औरंगाबाद के पास जो जमीन है मैंने दिलवाई उसमें उसका कच्चा चिट्ठा उस जमीन हथियाने के लिए कितने किसानों को तेरे को क्या लगा रे तू ऐसे नाम बदल के भागता रहेगा और मैं तेरे को पकड़ नहीं पाएगा हां पी ले पानी Oh! Damn. That's the second murder I haven't didn't expect. रखे लिए तो इधर ही मिल गया. हां 2 बजे घाट के ऊपर में पाइप रोड जंक्शन पर गोलीबारी की वारदात हुई है. आई लव यू आई लव यू. कार शुरू हो चुकी है. सूत्रों के मुताबिक पुलिस सुराग ढूंढने में लगी है. सीसीटीवी फुटेज में सब मिल जाता है. देखना तुम. Yep. तो न्यूज़ में बता देना नो सर एक्चुअली 8 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं सूटकेस तो स्टेट के बाहर भी निकल गया होगा बहुत मुश्किल होगा सर ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल कितना मुश्किल है मैंने तेरा वो जो बुमरबाड़ी वाला ट्रांसफर रुकवाया था उतना मुश्किल या वो माजिद राणा फेक एनकाउंटर केस में जो तुझे बचाया
उससे भी ज्यादा। तुझे क्या लगा मैं धमकी दे रहा हूँ? ये लगा ना, अरे कंपैरिजन के लिए पूछ रहा था। कुछ बोलता हूँ लोग, इसमें मेरे पर्सनल और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है कुछ। मेरी वाइफ तेरी भाभी बहुत इमोशनल है उसे लेकर, उसे लेकर आएगा। ये भी पता करना पड़ेगा कि कहीं वो ओमार सब नौटंकी करके खुद ही सूट केस हड़पने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। कवर निकाल, समझा क्या? हाँ ठीक है सर, काम चालू करता। नहीं नहीं साहब, सर वो सीसीटीवी फुटेज मिलेगा तो देंगे ना। अरे इतने सालों का रिलेशन है जरा अपना। हाँ हाँ सर, रख लो सर। रात को भी इधर से आया था? यस सर, कल मैं 1:05 AM को इधर से गया था सर। नौकरी वाला हूँ, प्रेस में काम करता हूँ सर। मेरा कार्ड है ना सर, इसमें सीसीटीवी में कुछ मिला रहेगा ना आपको? अरे काम किधर कर रहा है ये? अच्छा काम नहीं कर रहा है क्या? मतलब काम करना चाहिए ना सर। ये वाला काम कर रहा है, वो नेक्स्ट इन वाला काम नहीं कर रहा है। नहीं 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 नहीं, ये भी काम नहीं कर रहा है। खबर नक्की मिली, लेकिन एक चीज का गारंटी है साहब, कुमार झूठ नहीं बोल रहा है। They're going to find out because people are going to tell them. They're going to ask, is anybody spending all money unusually? मेरे को सामने दिख रहा है वो भाई। पैसा पाटिल का था ना, तो उसने कोलते को काम पे लगाया होगा। रेमोरा बनना पड़ेगा तुमको, रेमोरा। क्या बनना पड़ेगा सर? नेट जियो। कब लेगा रे सब्सक्रिप्शन? भाई बोल, केबल वाले को मेहनत करे शार्क और मुफ्त में शिकार खाए रेमोरा। ए, चलो ना लता, जाके देख लेते हैं सुपर मानव का नया पिक्चर। क्या हुआ, इसका भी मन बहल जाएगा। आजकल कुछ ज्यादा ही खर्चा कर रहे हो नहीं? हाँ तो बालू साफ सफाई करके चला जाएगा ना, लेट क्यों जाना? रामलाल जी के घर की सफाई करेगा, फिर अपने लेट तो होगा ना। चल रामलाल जी के And that'll be on part one of Loot Case. If you saw us on YouTube, you saw a very cool version because Gabby Wright reads. If you like to see full and cover version of this and other things, you can go to Patreon or channel membership. I'll put a link in the description up and come and go check that out. And on about two!